आज हम इस एलईडी टीवी पर ऑडियो बनाने वाले हैं। इसमें ऑडियो की प्रॉब्लम है। इसका मॉडल नंबर देख लीजिए, ये लोकल कंपनी है। तो हम इसमें अदर ऑडियो बोर्ड लगा के इसमें ऑडियो बनाएंगे। ऑडियो हम बना तो लेते हैं कैसे भी करके, ऑडियो ले भी आते हैं, लेकिन क्या होता है कि इसमें सिर्फ AV1 या AV2 का ही ऑडियो आता है। तो हम इसमें ऐसा कुछ कनेक्शन करने वाले हैं जो कि AV1 AV2 और USB HDMI सभी का ऑडियो आएगा। ये हमारा कार्ड है जिसमें हम 5 वोल्ट से ऑपरेट करने वाले हैं। 5 वोल्ट का कार्ड है। आपको मार्केट से 5 वोल्ट, 9 वोल्ट, 12 वोल्ट ये सारे बोर्ड मिल जाते हैं, तो आप वो यूज़ कर सकते हैं, ये भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें लेकिन थोड़ा सा साउंड कम रहता है। ये हमारा AV1 है, तो हम क्या करते हैं कि यहाँ से डायरेक्ट दे देते हैं, तो सिर्फ AV की आवाज़ आती है, USB और HDMI की आवाज़ नहीं आती। तो हम क्या इसमें कनेक्शन फाइंड करके कनेक्शन करेंगे, जिससे कि HDMI की आवाज़ भी आएगी, USB की भी आएगी, AV1 AV2 की आवाज़ भी आएगी। तो चलिए देखते हैं। लास्ट में हम सारे कनेक्शन कर लिए हैं। ये देखिए, ये हमने दोनों को एक कर दिया, लेफ़्ट राइट को, क्योंकि हमें यहाँ से ऑडियो एक ही लिया है हमने। दूसरा इसके साइड में भी ये देखिए, यहाँ से हमने लिया है IC तरफ से, कैपेसिटर के ऊपर तरफ IC तरफ से हमने ऑडियो लिया है, और ये ऑडियो का है। ये ग्राउंड कोई भी कर देना है, ये ऑडियो के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और 5 वोल्ट के लिए भी ये वाला ग्राउंड यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ से हमें कार्ड के लिए 5 वोल्ट हमें इस कॉइल से मिला है। इस कॉइल पे 5 वोल्ट आएगा, तो आप यहाँ से 5 वोल्ट ले सकते हैं, अगर 5 वोल्ट वाला आप यूज़ करें तो। और ये स्पीकर के वायर हैं, ये लेफ़्ट और राइट स्पीकर के वायर हैं। ये देखिए, हमने ऑडियो को लूप कर दिया है, सिंगल चैनल से दोनों पे दे दिया है, लेफ़्ट राइट पे। यहाँ पे देख लीजिए अच्छे से, रंग ना लगा। कैपेसिटर के ऊपर तरफ से जूम करके दिखाता हूँ। कैपेसिटर के ऊपर IC तरफ से ऑडियो का इन लेना है आपको। ये इस तरह से आपको कनेक्शन कर लेना है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इसमें आवाज़ आ चुकी है, अभी आपको दिखाते हैं, आवाज़ आ रही है, वीडियो भी आने लगा है। ये देखिए, प्रॉपर ऑडियो आने लगा है। तो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।